ये मेरे पास बाइक आई है, 19 मॉडल है ये होंडा 70। इसकी जो है ना मीटर मशीन पॉइंट नहीं चल रहे इसके, और जो है वाल इसका काम कर रहा है, सुई इसकी चल रही है। इसे खोल के चेक करते हैं क्या मसला है। ये देखिएगा मीटर मैंने खोल लिया है। अब इसकी बॉडी खोल के मशीन को बाहर निकालते हैं, चेक करते हैं क्या मसला है। ये देखिएगा मशीन मैं इसकी निकाल ली है बाहर। इसकी जो ये गरारी है ना नीचे वाली, ये वाल के साथ है, ये सी ख़राब है, ये स्लिप हो चुकी है, ये चेंज करनी पड़ेगी। ये देखिएगा इसे गरारी मैंने निकाल ली है। ये नीचे वाली गरारी बाहर निकालनी है, ये छोटी मैंने ऊपर वाली निकाल ली है। इसमें जो है ना दूसरी डालनी पड़ेगी न्यू गरारी। इसको खोलने के लिए आपने ये ऊपर वाले जो दो लॉक है ना ये निकालने होंगे। ये एक साइड के लगे रहने दें और दूसरी साइड के जो है ना वो आप निकाल दें, निकाल के गरारी दूसरी डाल दें। ये देखिएगा ये मैंने निकाल ली है, ये स्लिप है और अब इसमें जो है दूसरी डालनी है। ये देखिएगा इसमें गरारी मैंने डाल दी है, इसके लॉक भी बंद कर दिए। अब इसको फिट करके चेक करते हैं। अब देखिएगा इसका मीटर है 11, 26 और 5, ठीक है, 11,265 है। इसको फिट करके आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिएगा बगैर कवर के मैंने फिट कर दी है। अब इसको चला के चेक करता हूँ। ये देखिएगा मैं भी इसकी ट्राई लेकर आया हूँ।